गुड मॉर्निंग फ्रॉम बैंगलोर। मतलब आज वो दिन आ गया फाइनली जिसका मुझे ऑलमोस्ट एक हफ्ते से इंतज़ार था। ऑफ रोडिंग ट्रेनिंग फ्रॉम TVS। मैं हूँ ला क्लासिक होटल में। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट काम करना है, ठीक है। वो इंपॉर्टेंट काम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग को भी देखना चाहिए और करना चाहिए। रेडी, लेट्स गो। अगर आपने भी ऐसा किया हो कमेंट डाउन बिलो। नहीं छोड़ना चाहिए ना सामान, मैंने भी नहीं छोड़ा। मेरी मम्मी ये देखेगी ना मेरे को मारने वाली है। Hey, what's up, squad RGB? This is Tumchi Vishaka from Mamchi Woman. Thank you so much for tuning in back to my channel, Ride a Girl Vishaka. आज अपन बहुत एनर्जेटिक है, फुल पावर में अपने को आज फुल थ्रॉटल जाना है। आज लॉक थ्रॉटल होने वाला है, फुल ऑफ रोड होने वाला है। ये टाइम चेक 6:30 राइट ना, घड़ी नहीं पहना है मैंने, फ़ोन में देख के बोल दिया 6:30 हो रहा है। 7 बजे का कॉल टाइमिंग है, उसके बाद अपने को हेलमेट सेटअप करना है। जब भी मैं राइड पे जा रही हूँ काफ़ी लोग मुझे पूछते हैं कि आप सैडल कैसे पैक करते हो। वेल गाइस, अभी मेरे पास सैडल है नहीं, मैंने सूटकेस पैक किया है। बट सूटकेस पैक करना भी एक टेक्निक है, मैं आपको बताती हूँ मैंने कैसे पैकिंग किया है। ये एक सूटकेस है मेरा, यहाँ पर मैंने कपड़े रखा है, यहाँ पर नी गार्ड रखा हुआ है और यहाँ पर मैंने ये वाली बैग रखी थी। इन सेक्शन ऑफ द सूटकेस में मेरे गार्ड्स हैं, मेरे शूज़ हैं, ग्लव्स है, जर्सी रखा था मैंने और नीचे पूरा आर्मर जैकेट है। इज़ माई गैजेट का सूटकेस, पूरा गैजेट्स इसमें भरा हुआ है। गैजेट से वो इसमें ये चीज़ भी गई थी सूटकेस के अंदर। ये वाले बैग में हेलमेट है। ऑफ रोड ट्रेनिंग होने वाली, उसमें मतलब हमारी एनर्जी बहुत ज़्यादा ड्रेन होने वाली। इसके लिए अपने को क्या चाहिए? हाइड्रा बैग हमको मिला था बैगेज किंग में। IGT में मैंने एक अनबॉक्सिंग किया था उसका, ये बैग है, अभी काम आने वाला है। Alright guys, I have reached अनिकल रेस ट्रैक। यहाँ पर पहुँच गए, मतलब होटल से निकल के यहाँ पर डायरेक्ट आए एंड हमको यहाँ पर कुछ लोग मिले। अभिलाष और हिमालयन ओडिसी के बाद यहाँ पर मिली है एंड अ न्यू मेंबर, हेलो अंकिता। फाइनली हम मिल गए, मतलब काफ़ी टाइम से। ये डिम्पल की फ्रेंड है। डिम्पल को जो लोग नहीं जानते, हिमालयन ओडिसी में शी वॉज लाइक द बेस्ट बडी। सोनिया जैन इसको मतलब मैक्सिमम लोग जानते होंगे। क्यों जानते हो तो कमेंट डाउन बिलो। हाँ, इंस्टाग्राम पे काफ़ी फेमस। All of you are waiting to hit dirt, and I'm the guy who, spent 5 minutes telling you why you guys are here. And मतलब ट्रैक पे तो आ गए हम लोग, बट ट्रैक की असली खूबसूरती लड़कियाँ नहीं, ये वाली बाइक से हमको ये सबसे पहले चलाने को मिल रही है। इट्स लाइक अ 200cc बाइक। अभी तक इसको किसी ने टेस्ट नहीं किया है एंड वी गर्ल्स आर लाइक द फर्स्ट वन जो टेस्ट करने वाले हैं बाइक। एंड टर्न बाय टर्न सारी लड़कियाँ ऊपर जा रही है। एक बॉडी पोजिशनिंग जाके चेक करी कि कैसे बैठा जाता है। मतलब बाइक तो हम चला लेते हैं, ऑन रोड चला लेते हैं, ऑफ रोड का पोजिशनिंग एकदम कम्प्लीट डिफरेंट होता है। अगेन दिस इज़ लाइक, मैं बोलूँगी नया तो नहीं है बट हाँ नया एक्सपीरियंस है मेरे लिए, बिकॉज लास्ट टाइम फ्लैट ट्रैक में चलाया था। इट इज़ समवेयर सिमिलर काइंड ऑफ थिंग। सो हम लोग का ब्रीफिंग सेशन हो गया है एंड टाइम टू राइड द ब्यूटीज़ मतलब बाइक। लड़कियाँ नहीं, हम लोग के लिए, राइडर्स के लिए ब्यूटीज़ हमेशा बाइक ही रहती है। इसके पहले गियर अप। गाइस, फर्स्ट टाइम ऑन ऑफ रोड बाइक, ऑल सेट। अभी कुछ ट्रेनिंग मिला है हमको, कैसे चलाना है, क्या करना है, देखते हैं। जिस बार अभी मैं फर्स्ट लैप में देखते हैं कैसा होता है। अगर ठीक नहीं होगा तो आई एम गोना कम बैक टू ऐश्वर्या हू इज आवर मेंटर फॉर द डे एंड देन प्रॉब्ली लर्न एंड अनलर्न मोर थिंग्स फ्रॉम हर। सेशन इज डन। मतलब जो पहला लैप था, लैप नहीं बोलेंगे इसको, प्रैक्टिस सेशन बोलेंगे, जहाँ पर हमको सिर्फ बैठने का सिखाया था। बैठकर बॉडी पॉस्चर कैसे रखना चाहिए। अभी तक लेग आउट नहीं है, वो सेकंड लैप में होने वाला है, बट आई थिंक आई डिड प्रीटी वेल।
टाइम चेक इट्स 12:30 राइट नाउ, 12:30 हो गए हैं एंड लंच ब्रेक हो गए। इतना जल्दी मैंने आज तक खाया नहीं, पर आज खाना पड़ेगा क्योंकि ऑलरेडी इतनी एनर्जी हमारी ड्रेन हो चुकी है, पूरी ख़त्म हो चुकी है। प्रैक्टिस सेशन वॉज फन, मतलब बहुत कुछ सीखने को मिला है। एक और सेशन बाकी, वो खाने के बाद। Alright, I'm going back for another session. और इसका टाइम चेक इट्स 11:53 राइट नाउ, मतलब रात हो चुकी है। सो आने के रेस ट्रैक के बाद मैं अपने भाई की घर गई, फ्रेश होकर थोड़ा एडिटिंग कंप्लीट किया। एडिटिंग कंप्लीट करते करते मुझे स्ट्राइक हुआ कि मैंने व्लॉग एंड नहीं किया है, प्लस जो मेरा राइडिंग एक्सपीरियंस था वो मैंने आपको नहीं बताया। मैं बताऊँगी। एज ऑफ नाउ आई एम एट CCD एंड आई मेट अंकित। नॉर्मली अंकित जाते नहीं है किसी के भी वीडियोज़ में, ना ही फोटोज़ में जाते हैं। आई थिंक आई एम वेरी लकी इनफ एंड फॉर्चुनेट इनफ कि अंकित हमारे व्लॉग में आए हैं। इनके बारे में ज़्यादा मुझे बताने नहीं है, लेट्स जस्ट कीप दिस एज सीक्रेट, बट व्हाट ही इज़ डूइंग राइट नाउ इज़ आई थिंक अ रियली ग्रेट जॉब। प्लस इन स्पाइट ऑफ एक्सपेक्टिंग एनीथिंग वो सबको जाके हेल्प करें। मतलब दिस इज़ व्हाट आई गॉट टू नो इन लाइक हाफ एन आवर का कॉन्वर्सेशन। हमारी फर्स्ट मीट थोड़ी अकड़ू सी खड़ूस टाइप सी थी। मतलब जब मैं अंकित को पहली बार मिली थी वॉज वेयर पौंडीचेरी में। पौंडीचेरी जब मैं अंडमान में गई थी तभी। एंड हाँ, मुझे ऐसा लगा पता नहीं यार कौन से खड़ूस बंदा आ गया है मिलने को, पता नहीं एटीट्यूड कर रहा है, एक व्लॉग भी नहीं, एक पिक्चर भी नहीं निकाला है, बट नाउ यू सी। ओके, सो अंकित has been riding since कितना टाइम हो गया? 2010। 2 मिनट्स 2010 से राइड करें। अभी मुझे चाहिए आपका कोई एक्सपीरियंस है जो आप शेयर करना चाहोगे। ओके, आर यू टामैक राइडर? रेस ट्रैक पे चलाया है, ऑफ रोड दोनों में चलाया हुआ है। डिफरेंस कुछ है जो शेयर करना चाहोगे? ह्यूज डिफरेंस, आई अग्री। मतलब ऐसे होता है टामैक पे यू लर्न समथिंग एंड ऑफ रोड पे यू लर्न समथिंग एल्स। तो मतलब यहाँ का सीखा हुआ यू अनलर्न एंड देन लर्न समथिंग न्यू। दिस इज व्हाट आई फेल्ट टुडे। But then both of this training actually help you in touring as well. The reason is It does. So when you have an off-road training a little bit, you know how to tackle the potholes, how to tackle the speed bumps, Right. and how to even make sure that before you have a crash, how to fall. Yes, how to fall. And How to fall. control, This is what I learned today. How to fall. yeah, and then control your vehicle. Probably अगर एक pothole या खड्डा आ जाता है अभी, so I'm gonna put like one leg out and like just go.
अभी ऐसा करने वाली हूँ मैं. सो आफ्टर मीटिंग अंकित मैं अपने भाई के घर आई अराउंड 12:30 हो गए थे एंड माई आईज वर लाइक रेड, टोमेटो रेड बोलो, ब्लड रेड बोलो, जो रेड बोला है वो रेड बोलो. इसलिए आई कुडंट एंड द व्लॉग देयर, प्लस आई कुडंट शेयर माई एक्सपीरियंस. मैं बोल रही कि मैं करने वाली शेयर कब से, बट नहीं कर पाई. अभी बताती हूँ क्या हो गया. सो जो TVS की टीम है उन्होंने हमको स्टेप बाय स्टेप बताया कि जो मोटो क्रॉस होता है, जो ऑफ रोडिंग होता है, वो उसका पोजीशन से लेकर बाइक पे बैठना, हैंडलिंग, पैर कैसे रखना है, विजन कहाँ पर होना चाहिए, वो सब चीज़ की टर्न बाय टर्न ट्रेनिंग दिए थे. एंड आई थिंक स्टेप बाय स्टेप जाने से बहुत कुछ सीखने को मिला. प्लस अभी वो सारी चीज़ें मेरे दिमाग में है कि कैसे चलाते हैं. अगर आप लोग बाइक चलाते हो तो वो अपने अंदर एक कीड़ा तो नहीं चलाती है ना कि यार अपने को लाइफ में एक बार तो रेस करना है करके. स्ट्रीट पे रेस करना लीगल नहीं है एंड सेफ भी नहीं है. अपन क्या करते हैं, सिग्नल छूटता है वैसे एक दूसरे के साथ कंपटीशन चालू हो जाता है, सिग्नल से भगा के छूटो, पहले कौन जाता है करके वो होता है. बट क्या होता है, ऑन ट्रैक रेस करना, वो जो फीलिंग है ना वो कम्प्लीटली डिफरेंट है. एंड अपने अंदर जो रेसिंग का DNA होता है ना, उसको अनलीश हम एक ही जगह कर सकते हैं, वो है ट्रैक पे. ऐसे रोड पे नहीं, रोड पे सेफ्टी नहीं होता है ना. तो TVS team has been like very supportive. Thank you so much for calling me and inviting me, you know, getting my hands on the bike. Plus आपने अगर मुझे Instagram पे देखा होगा तो डकार रैली मुझे KP बाइक चलाते हैं, वो बाइक भी मुझे देखने को मिली, बैठने को मिला, फोटो खींचने को मिला. I mean normally you don't even get to like see the bike and we were very lucky enough to see the bike. Feedback which I got from TVS team after all the practice session which was finished and completed like successfully, they said करके आपने बहुत अच्छा चलाया करके. एंड आई वाज रिपिंग द बाइक. मतलब फैक्ट्री बाइक अपनी को मिलती तो कौन छोड़ेगा ना, मतलब छोड़ तो नहीं सकते ऐसे इसको, मतलब ऐसे कैसे जाने दे वो बाइक को. तो मैंने पूरा वो बाइक को खोल के इधर उधर चला लिया. Alright, as always guys, this is Radical Vishaka signing off, breaking all stereotypes. Thank you so much for making me a part of your day. I'm gonna see you guys very soon in the next vlog. And अगर आपने यहाँ तक vlog देखा है तो don't forget to turn the black thumb blue and comment down below if you wanna know anything about racing. Subscribe करना मत भूलना, ठीक है? Please do it. Keep calm and give dark.